वीडियो में सीखेंगे मैनुअल स्टार डेल्टा स्टार्टर कंट्रोल वायरिंग डायग्राम। मैनुअल स्टार डेल्टा स्टार्टर कंट्रोल वायरिंग डायग्राम बनाने के लिए हमें चाहिए 3 कंडक्टर, एक मेन कंडक्टर, एक स्टार कंडक्टर, एक डेल्टा कंडक्टर, 2 ऑक्सिलरी कंडक्टर, एक ऑफ पुश बटन, एक स्टार पुश बटन, एक डेल्टा पुश बटन। चलिए दोस्त शुरू करते हैं डायग्राम। फिर एमसीबी के इनपुट टर्मिनल पर देते हैं। एमसीबी के और दूसरे टर्मिनल से सप्लाई देते हैं ओवरलोड रिले के OLR ओवरलोड रिले से सप्लाई देते हैं ऑफ पुश बटन के इनपुट टर्मिनल पर ऑफ पुश बटन के आउटपुट टर्मिनल से सप्लाई देते हैं स्टार पुश बटन के एनो टर्मिनल पर। स्टार पुश बटन के एनो टर्मिनल से सप्लाई देते हैं मेन कंडक्टर के कॉइल के A1 टर्मिनल पर। A2 टर्मिनल पर न्यूट्रल सप्लाई। मेन कंडक्टर को होल्ड करते हैं। ऑफ पुश बटन के दूसरे टर्मिनल से मेन कंडक्टर के एनो टर्मिनल पर। मेन कंडक्टर के दूसरे टर्मिनल से सप्लाई देते हैं स्टार पुश बटन के दूसरे टर्मिनल पर। मेन कंडक्टर होल्ड हो गया। स्टार पुश बटन के आउटपुट टर्मिनल से सप्लाई देते हैं डेल्टा पुश बटन के एनसी टर्मिनल पर। डेल्टा के एनसी से सप्लाई देते हैं डेल्टा के कंडक्टर के एनसी टर्मिनल पर। डेल्टा के एनसी से सप्लाई देते हैं स्टार कंडक्टर के कॉइल के A1 टर्मिनल पर। स्टार कंडक्टर के कॉइल के A1 टर्मिनल पर। A2 टर्मिनल पर न्यूट्रल सप्लाई। स्टार पुश बटन के आउटपुट टर्मिनल से सप्लाई देते हैं डेल्टा पुश बटन के एनो टर्मिनल पर। एनो टर्मिनल के दूसरे टर्मिनल से सप्लाई देते हैं स्टार के एनसी टर्मिनल पर। स्टार के एनसी टर्मिनल से सप्लाई देते हैं डेल्टा कंडक्टर के कॉइल के A1 टर्मिनल पर। A2 टर्मिनल पर न्यूट्रल सप्लाई। डेल्टा कंडक्टर होल्ड करते हैं। डेल्टा पुश बटन के इनपुट से सप्लाई देते हैं डेल्टा कंडक्टर के कॉइल कंडक्टर के एनो टर्मिनल पर। दूसरे टर्मिनल से सप्लाई देते हैं डेल्टा पुश बटन के आउटपुट टर्मिनल पर। चलिए दोस्त चेक कर लेते हैं। फेज मिला एमसीबी से मिला ओवरलोड रिले से सप्लाई मिला ऑफ पुश बटन से सप्लाई मिला स्टार पुश बटन के इनपुट टर्मिनल पर। स्टार पुश बटन प्रेस करेंगे यहीं से सप्लाई मिला मेन कंडक्टर के कॉइल के A1 टर्मिनल पर। मेन कंडक्टर ऑन हो जाएगा। मेन कंडक्टर को यहीं से होल्ड करते हैं। ऑफ पुश बटन के एनसी टर्मिनल से मेन कंडक्टर के एनो पॉइंट पर एनो से सप्लाई मिला कंडक्टर के कॉइल के A1 टर्मिनल पर। मेन कंडक्टर ऑन हो जाएगा। जैसे मेन कंडक्टर ऑन हो जाएगा मेन कंडक्टर के एनो से सप्लाई मिला डेल्टा पुश बटन के एनसी टर्मिनल पर। डेल्टा पुश बटन के एनसी टर्मिनल से सप्लाई मिला डेल्टा के एनसी पर। डेल्टा के एनसी से सप्लाई मिला स्टार कंडक्टर के A1 टर्मिनल पर। स्टार कंडक्टर होल्ड हो जाएगा। अब डेल्टा पुश बटन प्रेस करेंगे स्टार कंडक्टर ऑफ हो जाएगा। डेल्टा कंडक्टर सप्लाई मिलने लगेगा। डेल्टा पुश बटन प्रेस करेंगे इनसे सप्लाई मिला स्टार कंडक्टर के एनसी टर्मिनल पर। स्टार के एनसी से सप्लाई मिला डेल्टा कंडक्टर के कॉइल के A1 टर्मिनल पर। डेल्टा कंडक्टर ऑन हो जाएगा। अब डेल्टा कंडक्टर को होल्ड करते हैं। डेल्टा पुश बटन के एनो टर्मिनल के इनपुट से सप्लाई देते हैं डेल्टा कंडक्टर के एनो टर्मिनल पर। दूसरे टर्मिनल से सप्लाई देते हैं डेल्टा पुश बटन के आउटपुट टर्मिनल पर। डेल्टा कंडक्टर को ऑफ पुश बटन से
प्रेस करेंगे स्टार्टर ऑफ हो जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। प्लीज़ जो वीडियो संबंधी को पूरा कर रहा है तो कमेंट कीजिए। इलेक्ट्रिक संबंधी वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।